जिंदगी में एक शहर होता है जो उसके लिए बहुत खास होता है। वहां गुजारी हुई जिंदगी, उससे जुड़े पल और वहां बिताई गई यादें बेहद खूबसूरत होती हैं। वो शहर सिर्फ शहर नहीं, महबूब होता है। दिल कहता है चल उनसे मिल, उठते हैं कदम रुक जाते हैं। दिल हमको कभी समझाता है, हम दिल को कभी